हेलो स्टूडेंट्स, ये है रूल नंबर 56। ये बेस्ड है हमारा हिसिंग साउंड के ऊपर। ये वैसे तो अपॉस्ट्रोफी से रिलेटेड रूल भी है, लेकिन इसमें स्पेशली ये बताया है कि हिसिंग साउंड जिसमें आ जाए उनको कैसे लिखते हैं। नाउ आई स्टार्ट रूल नंबर 56। इससे पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगी, मेरी इससे पहले की 55 ग्रामर रूल्स की वीडियो है, आप उनको ज़रूर देखिए ताकि आपको अपने कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम्स में हेल्प मिल सके। और ये वीडियोस अलग अलग बनाई हुई हैं ताकि आपको एक लॉन्ग वीडियो में सर्च ना करनी पड़े। इट विल बी वेरी इजी फॉर यू और इट इज़ टाइम सेविंग आल्सो। आपका टाइम भी बचेगा क्योंकि कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम्स में टाइम इज सो इम्पॉर्टेंट। नाउ आई स्टार्ट रूल नंबर 53। अब जैसे कि इसका ये है कॉन्सेप्ट 1, जो वर्ड्स हमारे पोजीशन दिखाते हैं, जैसे राम्स कार यानी कि राम की कार, तो इसमें हमारा आया यहाँ पे अपोस्ट्रोफी एस यानी कि राम की कार। ये हमारा पोजीशन दिखाते हैं कि हमारी चीज है। अब ऐसे आ रही शाम्स कार, संगीतास कार, ये हमारा पोजीशन दिखा रहे हैं कि हमारी कार है। ये बात तो हो गई अलग, लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसमें हम अगर अपोस्ट्रोफी एस लगा देते हैं उसमें हिसिंग साउंड आती है। जैसे यह है हमारा मनसस्कार, मनसस्कार, तो इट इज रॉन्ग। इसको ऐसे नहीं लिखें क्योंकि इंग्लिश में अगर हिसिंग साउंड आए तो वो अच्छा नहीं माना जाता है, इसलिए इसको हम लिखेंगे MANAS के बाद अपोस्ट्रोफी लगा के बस, और कार। दिस इज द करेक्ट वे टू राइट मनसस्कार। ये था हमारा हिसिंग साउंड का कॉन्सेप्ट। अब इसमें एक एग्जाम्पल और, जैसे स्टूडेंट्स राइट यानी कि स्टूडेंट के अधिकार, बट यहाँ भी हिसिंग साउंड आई है तो ये भी हमारा गलत हो गया। इसको हम लिखेंगे स्टूडेंट और यहाँ पे अपोस्ट्रोफी लगा देंगे बस, और राइट। तो दिस इज द करेक्ट वे टू राइट। स्टूडेंट के राइट को हम इस तरह लिखेंगे। अब जैसे शाम्स कार, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कार ऑफ शाम, ये भी करेक्ट है। ये आपको समझ में आ गया होगा हिसिंग साउंड का ये कॉन्सेप्ट कि हम इसमें हम कैसे लिखते हैं। एक हो गया मनस्कार, एक हो गया स्टूडेंट्स राइट। इसमें हम अपोस्ट्रोफी यहाँ लगा देते हैं, इसमें भी हमने अपोस्ट्रोफी यहाँ लगाया है। अब है हमारा कुछ एक एक्सेप्शन और है जिसमें कि हिसिंग साउंड आते हुए भी उसको सही माना जाता है, वो है समवन एल्सेस कार, कि किसी और की कार, लेकिन ये हमारा हिसिंग साउंड होते हुए भी करेक्ट है। नाउ द कॉन्सेप्ट 2। अब कॉन्सेप्ट 2 में हमें ये ध्यान रखना है अपोस्ट्रोफी एस जो लगेगा वो हमारा केवल लिविंग थिंग्स के साथ यूज होगा। ये हमारा नॉन लिविंग थिंग्स के साथ यूज नहीं होगा, इज नॉट यूज्ड इन नॉन लिविंग थिंग। जैसे कि मैं आपको कुछ एग्जांपल देती हूँ। देखिए टेबल फ्लैग, तो ये गलत है क्योंकि टेबल एक नॉन लिविंग थिंग है, तो इसमें आ जाएगा लेग्स ऑफ टेबल। एक ये है आपका डोर्स बोल्ड, ये भी गलत है, इसमें आ जाएगा बोल्ड ऑफ डोर। वन मोर एग्जांपल, द बॉटल्स कैप इज डैमेज, कि बोतल की कैप डैमेज हो गई है, बट ये गलत है क्योंकि बॉटल के साथ हम अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाएंगे क्योंकि ये नॉन लिविंग थिंग है। तो राइटिंग द कैप ऑफ बॉटल इज डैमेज, तो दिस इज द करेक्ट आंसर। अब आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। ये था रूल नंबर 56। इससे पहले कि आप मेरे 55 ग्रामर रूल्स जरूर देखिए। दीज रूल्स आर सो इम्पोर्टेंट फॉर द कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम्स, और ये आपके एरर डिटेक्शन में भी बहुत काम आने वाले हैं। तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। थैंक यू स्टूडेंट्स।